दोस्तों इस छोटी लड़की का टैलेंट तो देखो, कैमरे के सामने इस मिर्च को ऐसे रखते हैं, खुद दूर जाती है और ऐसे बैठने लगती है और लास्ट में ऐसे लगता है जैसे किसी नाव में बैठी है। मतलब कमाल यार। और अब इस भाई को देखो, कैमरे के सामने खीरा के ऊपर ऐसे ब्लेड रखता है, खुद दूर जाता है और ऐसे ऐसे चलने लगता है। इसका रिजल्ट देखने से पहले अगर आप सच में अपनी माँ से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट में आई लव यू मॉम जरूर लिख देना। और लास्ट में ऐसे लगता है जैसे ये भाई इस ब्लेड के ऊपर ऐसे खड़ा है और उसके पाँव से खून निकल रहा है। मतलब ये तो गजब हुआ यार।